ముఖ్యంగా నా ముస్లిం సోదర సోదరీమణులందరికి తెహదిల్సే అస్సలాము అలైకుం తెలియజేస్తున్నాను. ఈ ప్రెస్ మీట్ పెట్టడానికి ముఖ్య కారణం ఏదైతే అల్లా ఆరాధన గృహం ఉందో మస్జిద్ కాబాలో రెండు రోజులు సారీ మస్జిద్ కూబాలో రెండు రోజుల ముందు మాజీ తెలుగుదేశం పార్టీ నాయకులు మాజీ కాంగ్రెస్ పార్టీ నాయకులు మాజీ వైఎస్ఆర్సీపీ పార్టీ సమన్వయకర్త ప్రస్తుతం వైఎస్ఆర్ కాంగ్రెస్ పార్టీలో ఏడు గ్రూపుల్లో ఒక గ్రూప్కి ప్రాతినిధ్యం వహిస్తున్నటువంటి ఇస్మాయిల్ అన్న గారి రాజకీయ భవిష్యత్తు గురించి ఒక మీటింగ్ పెట్టుకోవడం జరిగింది. ఈ మీటింగ్ అనేది నాకు తెలిసినంత వరకు అల్లా యొక్క ఆరాధన గృహంలో ప్రాపంచిక విషయాలు అనేటివి బయట వదిలేయాలా, వ్యాపారం కానివ్వండి వ్యాపారం కానివ్వండి, అలాగే ప్రాపంచిక విషయాలు ఏవైనా కానీ మసీద్ లోపల కాకుండా మసీద్ బయట మాట్లాడుకోవాలా అనేది నాకు తెలిసిన విషయము, నాకున్న అవగాహన. ఆ అవగాహన తప్ప రాంగా అనేది ఉలమా ఇక్రాములు తెలియజేస్తే తెలుసుకొని నేను హదీస్లో నాలుగు వాక్యాలు తెలుసుకోగలుగుతాను. నాకు తెలిసిన వరకు ఏదైతే మీటింగ్ జరిగిందో మసీదులో జరగకూడని మీటింగ్ అని నేను భావిస్తూ ఉన్నాను. ఇస్మాయిల్ అన్న అనేవారు మా పార్టీలో కూడా గతంలో పనిచేశారు. అతనంటే మాకు అపారమైన గౌరవం ఉంది, అభిమానం ఉంది. అతను ఇప్పుడు ఏ మా పార్టీలో లేకపోయినా ఏ పార్టీలో ఉన్నా అతనికి మంచి భవిష్యత్తు, మంచి స్థానం కలగాలని కోరుకునే వాళ్ళలో నేను ఒకణ్ణి. ముఖ్యంగా మసీద్లో జరిగిన మీటింగ్లో కొన్ని మాటలు ఏమొచ్చాయంటే ఒక పార్టీ గురించి మాట్లాడడం, ఒక వ్యక్తి గురించి మాట్లాడడం, ఇది తప్పు అని నేను భావిస్తూ ఉన్నాను. ఎందుకంటే ఇటువంటి రాజకీయ కార్యక్రమాలు ఏవైనా కానీ బయట మాట్లాడుకుంటే మంచిది, ఇళ్లలోనో ఫంక్షన్ హాల్లోనో మాట్లాడుకుంటే మంచిది. కానీ మౌలానా ఇస్మాయిల్ గారు మాట్లాడిన కొన్ని అభ్యంతరకరమైన మాటలపైన నేను స్పందించదలిచాను. ఆ అభ్యంతరకరమైన మాటలు ఏమంటే, రాబో రోజుల్లో ఒక పార్టీ పేరు తీసుకుంటూ ఆ పార్టీ పేరు తీసుకుంటూ భవిష్యత్తులో ఎమ్మెల్యే టికెట్ ఫలానా వ్యక్తికి కేటాయిస్తుంది, ముస్లింలందరము ఏకతాటిపై ఉండి అతన్ని గెలిపించుకోవాలా అనేది ఒక పాయింట్. రెండు మూడు విషయాలైతే అసలు మసీద్లోనే కాదు బయట బహిరంగంగా కూడా మాట్లాడకూడని మాటలు ఇస్మాయిల్ మౌలానా గారు మాట్లాడడం జరిగింది. అవి ఏమిరంటే, అతను మాట్లాడుతూ మాటల సందర్భంలో హమే 30% ఏ 30% సోప్ ఖోమ ఏ ఖట్టా హోగీతో గైరా ఝక్ మరాతే హమారే పాస్ ఆతి జే బడేజ్మే. మౌలానా ఇస్మాయిల్ సాబ్, ఝక్ మరాతే గైరా ఝక్ మరాతే హమారే పాస్ ఆనా జరూరత్ నే హై గదరీ మే, హమే భీ ఝక్ మరాకో గైరాన్ కే పాస్ జానే కి జరూరత్ నే హై, ఏ గౌ మే భాయిచారా హై, సోబ్ గైరా హమే సోబ్ ఆకో భాయ్ భాయ్ కే నాద జిందగీ గుజారతే హీ, తుమే ఐసే మాహోల్ కు ఖరాబ్ కర్నే కే బాద ఐందా కరోనా కో, ఏ ఖోమ్ కు నుక్సాన్ కర్నే కే బాద ఏ సోబ్, ఏ మీడియా కే సామ్నే బాత్ కర్నే కే బాద నా హమే, ఘర్ మే చార్ ఆద్మీ కే బీచ్ మే బాత్ కర్ లేనే కే బాద, తుమే మస్జిద్ మే బాత్ కరే సోనా కో ఫిర్ మీడియా కు భీ బులా లేగో మస్జిద్ మే ఐసే బాతాం బాత్ కర్తే హీ, తుమే ఇస్మాయిల్ భాయ్ కుపర్ మయా మొహబ్బత్ హై తో రఖో తుమ్నా హమే హమ్నా భీ ఇస్మాయిల్ భాయ్ కుపర్ మయా మొహబ్బత్ హై పార్టీ కుపర్ నై,
हमारे पर्सनल से इस्माइल भाई को तो हमें भी इज्जत करते, हमें भी माया मोहब्बत करते हैं इस्माइल भाई से। तुम्हें बात आगे बात करते मैं मस्जिद में कसम खा के बोलता हूँ, इस्माइल जैसे नेक आदमी सियासत में कौन भी नहीं करने की बात करे तुम्हें। कह तो हमें सो बागो बेने क्या, हर पार्टी में भी मुसलमान ही लीडर, तेलुगु देशम पार्टी में भी ही, वाईएसआर पार्टी में भी ही, इंक्लूड बीजेपी में भी मुसलमान लीडर ही, उनके उनके ताकत के माफिक उनो मस्जिदों को क्या करना करते हैं, होम को क्या करना करते हैं, पब्लिक को क्या करना करते हैं। इस्माइल भाई एक जिने च तुम्हें बोले सका वो रकम के अजमे है तो हमें सुबह बेख लिया अजमा, नहीं तो हमारा सबको तुम्हें तुम्हारे पास सर्टिफिकेट लेना कि हमें सुबह ज़रा बोला ले दो, एक काम हुआ था। अब एक बात बोलो, क्या बोलेगा दो तुम्हें, झकमराते आना करने की बात वापस ले लो तुम्हें, ये गाँव में मुसलमान भी MLS बनी, गैर मुसलमान भी MLS बनी, कौन बने तो भी मुसलमानों को तकलीफ आने दिए नहीं। हमें हमारे जंग हंदे हमारे दुश्मन आगे हंदे पार्टियां से मज़हब से उसके कुलम से मतम से हमारे दुश्मन आगे हमें रखते नहीं। हमें एक लीडर के पास ही, हमें एक लीडर के पास कहेंगे तो उसकी इंसानियत देखो उसके पास ही। हमें हमारा अपोजिट लीडर सिद्धा रेड्डी है, हमना सिद्धा रेड्डी के मजहब से दुश्मन आगे नहीं जी, सिद्धा रेड्डी के सियासत से, सिर्फ सियासत से हमना दुश्मन आगे। समझ में आते हैं मौलाना, इस्लाम में क्या है तो वोट खरीदना भी हरामीच है, वोट मोलना भी हरामीच है। तुम्हें पैसा की बात करते हैं, हमें एक जिन्हें आपको 50 लाख जमा करते हैं, एक जिन्हें आपको 20 लाख जमा करते हैं, क्या आवाज है जी पैसे जमा करते हैं सो तुम्हें वोटा खरीदने हैं, नहीं तो पामलेट आगे पामलेट वो ये है तो 10 लाख 5 लाख है तो बरोह है जी, प्रचार हमको 5 लाख से ज़्यादा होता नहीं। दीनी हिसाब से इस्लामी तरीके से आदमी सियासत में आना होगा तो 5 लाख से ज़्यादा ज़रूरत है दीन आदमी को। वोटा खरीदना, वोटा मोलना, टिकटा मोलना तो पैसा की ज़रूरत होती है। बयाना में इलेक्शन आगे टाइम वो वोट बिकाले उन्हों को हराम, वोट बिकाले उन्हों को हराम कर वो लोग मौलविया आलिमान सब बोलते हैं थे। वही से मस्जिद में तुम्हें पैसा का इंतज़ाम हो गया, पैसे रेडी में ही क्या घुमरा करना का कर को समझते हैं तुम्हें, पब्लिक को मुसलमानों को घुमरा करना है तुम्हारे जैसे बात सुन को। अभी एक 20-30% पैसे लिए सका वोटा डालना है और वही उन्होंने भी तुम्हारे बात सुन को जायज क्या कि भाई वोटा को पैसे लेना। मौलाना मस्जिद में बैठ को बोलते हैं कर बोल को उन्होंने भी लेने का शुरू कर डाल दीजिए बड़ेज में, जरा सोच समझ को बात करो। और एक बात है तुम्हें, और एक बात बोले 100-200 को बिरयानी कुछ बिक जाते हैं क्या भाई, हमारे मुसलमाना की सोच बहुत कमज़ोर होगी है, तुम्हारी सोच कमज़ोर होगी जी। पहले मुसलमाना की सोच कमज़ोर हुई नहीं, मुसलमान बिकया नहीं, तुम्हें बिक गए थे समझ लो। पहले तुम्हें बिक गए सो एविडेंस आम भी हैं, तुम्हें इसे काउंटर दिया तो एविडेंस आगे साथ ले लेगा तुम्हारे सामने खड़ा कर दाल तुम्हें। होम बिकी नहीं, होम की सोच भी कम हुई नहीं, होम की सोच बहुत ऊंची है देश में। आजकल देश में हालत बहुत बिगड़ते जाते हैं, ऐसे हालत में भाईचारा बनाना सुझा को तुम्हें अलकायदा टेररिस्ट आगे स्पीच आने देखो तुम्हें गाँव में भाईचारे को बिगाड़ना अगर बोल समझते हैं तुम्हें ये गलत। अब एक दोबारा तुम्हें इस्माइल भाई को सपोर्ट करते ही कर लो, मस्जिद में बैठे स्टेम्पो पूरे मुसलमानों के लिए दुआ करो, पूरे मुसलमानों के लिए किसी भी मुसलमान को टिकट डाल दे हमें साथ दे देंगे अगर बोल को बोले रहते तो आज के दिन हमें भी ये सब करते ना। मस्जिद में मुसलमानों के लिए दुआ करना जायज़ है, मुसलमानों के
उन्हों तरक्की लगाना करने की सोच भी जायजीज है, लेकिन सिर्फ एक आदमी के वास्ते पार्टी का नाम लेको करना गलत। मंजे दुनिया की तालीम है, दीनी तालीम में बहुत कमज़ोर मैं, पहले से बोलता हूँ, दीनी तालीम में बहुत कमज़ोर मैं, दीनी तालीम में कमज़ोर हूँ। कौन तो आलिम आंगी मौलवी आंगी मंजे बोले तो मैं भी मालूम कर लेको, चार आदमी बोल सकता हूँ। मंजे मालूम होगो मैं सुने आसो थोड़े आलिमान से, थोड़े मौलवियान से, थोड़े हाफिजान से, सियासत करने की चीज़ पार्टियों का नाम व्यक्ति आराधना यशोबा को मजीदा में करना नहीं कर बोल को मैं सुना हूँ। वो सही है गलत है, गलत है तो अल्लाह मुझे माफ़ करना। अगर से मुतवली साहब एक तुम्हें एक पॉइंट बोले स्टार्टिंग में, जा कौन भाई सियासत मजीदा में करना नहीं कर बोल को बोले सो, ये सोच से बदलना हमें, सियासत करना मजीदा में कहने की बात बोले। मैं मेरे सारे कदरी के मुतवल्यां को, आलिमां को, हाफिजां को एक रिक्वेस्ट करता हूँ, कई को कह दो दीनी तालीम में मैं कमज़ोर होने से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, सियासत मस्जिद में जायज़ है क्या नहीं ये बताना हो, बोलना हो, जिम्मेदारी ये गोंग के मुतवल्यां के ऊपर है, ये गोंग के आलिमां के ऊपर है। अगर से सियासत जायज़ है अगर बोल को बोले तो मैं सब तुम्हारे मुतवल्यां के कमेटी के तिजने बढ़ देंगे। आज के प्रेस मीट के बारे में आगो मैं सबके सामने इस्माइल मौलाना को माफ़ी मांग डाल दूँ। अगर से सियासत जायज न है अगर गोल को बोले तो भी हमें तीसरे कौन दो भी, ये क्वेश्चन मैं नहीं, बहुत से वाईएसआर पार्टी में है सो मुसलमाना में भी दिल दर्द कर लेते हैं, कई को ऐसा करता नहीं अगर बोल को गोंग के आलिमा मुतवल्या मैंने सब बैठ को मुझे जवाब देना अगर बोल को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, जवाब क्या रहेगा तो मस्जिदा में सियासत जायज है क्या नहीं, सियासती बात पार्टी के बात लीडर के ऊंचाई के बात कर सकती क्या नहीं, ये जवाब ये बताना उस ज़रूरत आपको आलिमान के ऊपर है, मुतवल्यां के ऊपर है। अगर से है जायज़ कर बोल को बोले तो सारे मुतवल्यां के कमेटी के सामने इस्माइल मौलाना को माफ़ी मांगो, कोसे तो एक मस्जिद में मैं भी मेरे पार्टी के तरफ से प्रचार अब स्टार्ट कर ले दो, फिर किसे पूछने का परमिशन आगे एडमिशन आगे जरूरत होती नहीं। अगर सिंह नहीं करने के तो हर मस्जिद को एक पर्चा भेज डालो, कहाँ तक हद है कि वहाँ तक इस बात करो, लिमिट उंगल को बात करो को कहने की बात है। मस्जिद हर पार्टी वाले को भी, हर पार्टी में है सो मीम की भी, सिर्फ एक आदमी की नहीं। छोटी बात बोल दूँ मैं, कला को हमारे मई चाहने वाले इस्माइल भाई के बारे में हम बात करे दूँ मैं, इस्माइल भाई को चाहने वाले चंदा दिया तो चलती है मस्जिद, तीसरे की ज़रूरत ना है चंदे को। मैं जाऊँगा एक मस्जिद में मैं क्या क्या करूँगा उनको, वहाँ मुझे चाहने वाले चंदा दिए तो मस्जिद की हालत क्या होती है, ये सोचने का जिम्मेदारी है मौलवियों के ऊपर है नहीं है क्या जी बड़े में इस्माइल मौलाना तुम ना बोलता हूँ सा अजमे को नमाज को दूर करते हैं तुम्हें, ऐसे भड़काऊ भाषण देखो, ये भड़काऊ भाषण गिद्दलूर में चलता है जी, ये कदरी में चलता नहीं, बुद्धनूर की गिद्दलूर की कोसक गो में चलता, कदरी में चलता नहीं। यहाँ उगादी आई तो हमें कह रहे हैं भेसिन जी हमारे गैर भाइयों को रमज़ान बकरीद आए तो उनको बुला भेज लो घर में दावतान देते हैं, हमें विनायक चौथी त्यौहार आई तो उनके त्यौहार में हमें शामिल होती, हमारे ईद आई तो हमारे ईद के में आपको उन्होंने भी शामिल होती, ये भाईचारा है। 30% है मैं रूलिंग पोजीशन है, ये बात गलत है, झकमराते आते हैं ये बात गलत है, इस्माइल भाई एक जिने एक अजमे बाकी के सब बेकार बैठे हैं ये बात भी गलती है, पैसा का खट्टा जमा कर डालते हैं ये बात भी गलती है, ये तीन बातों के ऊपर जवाब दो तुम्हें, तुम्हें जवाब देना भी ज़रूरत नहीं हम ना सियासत, तुम्हें एक बात बोलें
वो बात के ऊपर ही मैं प्रेस मीट रखूँ सर। सियासत करना, पार्टियों का नाम लेना, लीडरों की ऊंचाई करना मस्जिद में जायद है तो बोलो। मैं आगो तुमना माफ़ी मांग डाल दूँ, कोशिश एक मस्जिद से सामान्य पर्सन से प्रचार हम स्टार्ट कर डाल दूँ, कौन भी रुकाना नहीं फिर मंजे। अगर से नहीं है तो मुतवल सब बैठ को आइंदा ऐसे भड़काऊ भाषण देने वाले को दूर रखो। मजीदा सबके भी मजीदा में सिर्फ अल्लाह का काम चलना, दीन का काम चलना करने का तो एक पर्चा भेजो। करोना के टाइम पे कैरेंटनांग के नाथ यूज़ कर लेने मस्जिदा काम है इन्हें। बारिश आगे टाइम वो गलिया में घर मार लग गए तो शेल्टर होम आगे नाथ मस्जिदा काम है इन्हें। सियासत को लीडरों को ऊंचाई करने, लीडरों के एमएलए टिकट दिलाने मस्जिदा काम आते हैं। सियासत को मस्जिद काम आते हैं इस टाइम वो काम इस टाइम वो करोना के टाइम पर कई को काम आया ने मस्जिदा, वरदल आए टेम्पो कई को काम आया ने मस्जिदा। बहुत सारे बच्चा छोटे छोटे घर में कंबाइंड स्टडीज है, सहूलत ना हो कांग की रेलवे स्टेशन में पार्क में बैठ को पढ़ लेते हैं। कंबाइंड स्टडीज़ के लिए कई को काम आते नहीं मस्जिदा। चंद्यांग की बात आ गई है, करोना में भूखे मर गए अजमिया, एक जिना एक रुपा काढ़ा ने लागा लागा मस्जिदा में बैठ को लागा लागा चंदे की बात करते हैं। मस्जिदा देव भाई चंदे गेज मीटिंग जे इस्माइल मौलाना बड़ेज में कांदो रखो मीटिंग है, कोशिश एक मस्जिद के वास्ते चंदा वसूल करेंगे, कौन कितना दे देंगे देख डालेंगे वो भी है। अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश एक मस्जिद अच्छी बढ़ी आती है। सियासती बात आएंगे वास्ते तुम्हारे चाहने वाले आएंगे वास्ते मस्जिदा को यूज़ कर लेते हैं तुम्हें। मुतवली साहब बोलते पहले उनो करीम भाई, पहले इनो करीम भाई, भाई पहले उनो घास खे, आज भी हमें घास खेंगे। बदलाव आना ज़रूरत नहीं है हमारे में, मालूम नहीं सो बच्चे हमें, हमने मालूम करने की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर ना है। हमें क्वेश्चन करते ही मालूम होगा कि मालूम ना होगा कि क्वेश्चन को हमना जवाब होना आलिमा के पास से, मुतवलियों के पास ही एक्सपेक्ट करता रहा हूँ मैं जवाब, आलिमा के पास ही एक्सपेक्ट करता हूँ मैं जवाब। मुतवलिया में थोड़े जिन्हें अनफड़ाम भी हैं, मुतवलिया सब आलिमा हर मस्जिद को आलिमी मुतवली नहीं है, मुतवलिया में अनफड़ाम भी हैं। आलिमा के पास ही जवाब एक्सपेक्ट करता हूँ, मुझे मेरे जवाब दिया लो। उत्ताज बन गए कल एक आदमी मुझे खड़ा करे, क्या भाई हमारे पास आगो वो बाप का गलाटा करे, हमारे पापा साहब ये बाप का गलाटा करे, आज उन्होंने दिशते नहीं क्या तुम ना अगर बोल गो। मैं उनको भी प्रेस मीट के जरिए से जवाब देता हूँ। हर जगह भी मस्जिद में मदरसा में ईदगाह में सियासत का काम चला दो, हमें 100% क्वेश्चन करते हैं। कब तक क्वेश्चन करते हैं तो हम ना जवाब मिले तक क्वेश्चन करते हैं। ये सही है गलत है, जायज़ है नहीं सियासत करना, जायज़ नहीं है, ये क्वेश्चन को आंसर मिले तक क्वेश्चन करते चलिए। हमें वो कमेटी के मेंबर भी शामिल हैं इसमें, वो मीटिंग में उन्होंने कई क्वेश्चन करे नहीं कहते हैं। कल एक जिना मैं कल जवाब दिया था तो मैं एक जिना कुछ मालूम होता, आज पूरे पब्लिक को मालूम होता, उसके बाद से मीडिया के सामने जवाब देता हूँ। इसमें गलतियाँ माफ़ करे है तो अल्लाह मुझे माफ़ करना। अस्तगफुरल्लाह अस्तगफुरल्लाह अस्तगफुरल्लाह।